आपको अपने YouTube चैनल PRD क्लासेज में स्वागत है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जूनियर असिस्टेंट 2019 की फ़ाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है उसी पे बात करने वाले हैं। क्योंकि फ़ाइनल कट ऑफ को लेकर दोस्तों आप लोग देख रहे हैं YouTube पर बार बार वीडियो पड़ रहा है कि फ़ाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी, तो उसी को हम लेकर आए हैं इस वीडियो में। दोस्तों क्या हकीकत है, हम लोग देखेंगे पूरी हकीकत कहानी इस वीडियो के माध्यम से कि जूनियर असिस्टेंट 2019 की टाइपिंग टेस्ट में फ़ाइनल कट ऑफ कितनी जानी है दोस्तों। क्योंकि क्वेश्चन उसी पर आधारित है, पोल क्वेश्चन पे आधारित है। आप लोग के द्वारा पोल का आंसर दिया गया था, जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोग इस वीडियो के माध्यम से समझ सकते हैं दोस्तों कि फ़ाइनल कट ऑफ कितनी जाने वाली है। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अभी आएगा पोल क्वेश्चन पे कितने आंसर आए हैं और कितने लोग क्या बता रहे हैं। देखिए दोस्तों, इस टाइपिंग टेस्ट के लिए लगभग 14,000 बच्चों को बुलाया गया था और जिसमें से 60% बच्चे लगभग प्रेजेंट हुए हैं, यानी कि 8400 से 8500 के आसपास बच्चे टाइपिंग के लिए प्रेजेंट हुए थे। उसके बाद देखिए दोस्तों, मुश्किल से 50% बच्चे प्रेजेंट मतलब टाइपिंग क्वालिफाई हो रहे हैं। ठीक, मतलब 4200 से 4500 बच्चे टाइपिंग क्वालिफाई हुए होंगे दोस्तों। अभी तो डीवी टेस्ट अगस्त में होने वाला है। तो देखिए, जो फाइनल कट ऑफ के लिए जूनियर असिस्टेंट 2019 में आप लोगों के फाइनल कट ऑफ कितने बन रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे अधिक जो लोगों के द्वारा आंसर दिए गए हैं 70 से 73 के बीच 42% है और 74 से 77 के बीच 28% लोगों ने दिया है। तो जो फाइनल कट ऑफ जाने वाली है दोस्तों वो यही रहेगी। अब देखिए यहाँ पे 75 से कम आप देख रहे हैं, 75 से कम मेरिट जा रहा है। लगभग इसमें 42, 15, 57 और 20, 77% लोग का मानना है कि जो मेरिट जा रही है वो 75 से कम जा रही है। अब देखिए आपके अनुसार जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिज़ल्ट कितना जाएगा। तो इसमें जो बताएं दोस्तों, 78% लोग 75 से कम ही मान रहे हैं। फिर से जूनियर असिस्टेंट 2019 में एकेडमिक में आपका मार्क है तो 50% बच्चे ये कह रहे हैं कि उनका 28% से कम है, जबकि 12% बच्चे ये कह रहे हैं कि 23 नंबर है। ठीक है दोस्तों, ये सब देखिए आप पोल क्वेश्चन है, पोल क्वेश्चन पे आधारित एक वीडियो है, आप देखे होंगे किस टाइप के लोग कह रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो भी कट ऑफ जाने वाली है जूनियर असिस्टेंट 2019 का, वो बहुत ज़्यादा नहीं जाने वाली है। देखिए दोस्तों, अगर यहाँ पे हम बात करें दोस्तों, तो जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ जाएगी, मतलब जनरल कैटेगरी कट ऑफ बिल्कुल दोस्तों ये रहेगी 73 से 75 के बीच। ठीक, जनरल की कट ऑफ इससे ज़्यादा नहीं जाएगी दोस्तों, ये देख लीजिएगा। और जो भी ओबीसी की अगर कट ऑफ बननी है दोस्तों, तो ओबीसी की जो कट ऑफ बनेगी, तो ओबीसी की जो भी कट ऑफ बननी है दोस्तों, ओबीसी की कट ऑफ इसी के आसपास रहेगी। ओबीसी की कट ऑफ जो भी बनेगी दोस्तों, ये बनेगी 72 से 73 के बीच में। ओबीसी की कट ऑफ इतनी बननी है दोस्तों, 72 से 73 के बीच में। ठीक है दोस्तों, और फिर से जो एससी और एसटी कट ऑफ जो भी बने, ठीक, एससी की कट ऑफ जो भी बनेगी दोस्तों, ये 68 से 70 के बीच ही रहेगी। ठीक, और ऐसे एसटी कट ऑफ इससे भी कम जाने वाली है दोस्तों, 65 से 67 के बीच एससी कट ऑफ रहेगी। एसटी कट ऑफ जो भी रहेगी दोस्तों, ये कट ऑफ एसटी वालों का जाएगा 62 से 65 के बीच। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और बाकी लोगों का कट ऑफ EWS दोस्तों, वही EWS का भी कट ऑफ, EWS की बात करें दोस्तों, तो EWS की जो कट ऑफ रहेगी, EWS की जो कट ऑफ रहने वाली है दोस्तों, EWS की वो कट ऑफ रहेगी दोस्तों 71 से 73 के बीच। 71 से 73 के बीच कट ऑफ रहेगी। अगर हम देखें दोस्तों, ओबीसी चाहे महिलाएं जो भी हैं, मतलब फीमेल वर्ग का कट ऑफ कितना जा सकता है, तो फीमेल वर्ग का जो भी कट ऑफ जाएगा दोस्तों, वो जाएगा ओबीसी के इतना, यानी कि 71 से 73 के बीच जाना है। तो देखिए दोस्तों, अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
धन्यवाद दोस्तों।